अगर आप घूमने फिरने के शौकीन हैं, तो आपको गॉटहार्ड बेस टनल के बारे में जानना ही चाहिए। ये स्विट्जरलैंड के बीचों बीच एक कमाल का इंजीनियरिंग का नमूना है। स्विस आल्प्स में बसा हुआ गॉटहार्ड बेस टनल 58 किलोमीटर लंबा है। सोचो, 520 फुटबॉल फील्ड से भी ज्यादा। ये इंजीनियरिंग का करिश्मा पहाड़ों के नीचे 2-3 किलोमीटर की गहराई में बना है। जरा सोचो, 250 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से इसमें सफर करना। इसे बनाने में पूरे 17 साल लगे और लगभग 80,000 करोड़ रुपए का खर्चा आया। ये ज्यूरिक और लुगानो को जोड़ता है, जिससे स्विट्जरलैंड में आपका सफर और भी तेज और आसान हो जाता है। अगली बार जब आप ट्रिप प्लान करें, तो गॉटहार्ड बेस टनल से जरूर गुजरने का सोचें। सफर की शुभकामनाएं।